गुड मॉर्निंग गाइस। सुबह सुबह का टाइम है। देख सकते हो सो के उठा हूँ। पीछे देख सकते हो जो कितनी सारी चिड़ियाँ जो आई हुई हैं, देख सकते हो खाने के लिए। इनको जो चावल दिए मैंने सुबह सुबह इस टाइम पे सो के उठा तो देखा इनको कि इधर पेड़ पे जो बैठे हुए थे, तो इनको थोड़ा बहुत जो खाना खिला दिया गाइस। काफ़ी दिल को सुकून मिलता है जब जो पक्षी वगैरह जब आते हैं घर पे, तो हम लोग देख सकते हैं किस तरह से जो खाना खा रहे हैं। मैं बैक कैमरा करके दिखा रहा हूँ आपको।